हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू एडवाइस फॉर यू यूट्यूब चैनल। आज हम रिव्यू करने वाले हैं और डिफरेंस पता करने वाले हैं मैक्स्ट्रा सिरप और मैक्स्ट्रा पी सिरप में। दोस्तों, दोनों सिरप में क्या डिफरेंस है, दोनों के क्या यूज़ है, दोस्तों किन बीमारी में इनको यूज़ करते हैं और यूज़ करने का सही तरीका क्या है, डोज लेने का सही तरीका क्या है, और मैक्स्ट्रा जो प्लेन सिरप है इसको किस बीमारी में यूज़ करते हैं और कैसे यूज़ करते हैं, और मैक्स्ट्रा पी सिरप किन बीमारियों में काम आता है और कैसे इसको यूज़ करते हैं, सभी के बारे में बात करेंगे। लेकिन जो दोस्त चैनल पर पहली बार आए, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आने वाली लेटेस्ट मेडिसिन की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए बात करते हैं मैक्स्ट्रा जो प्लेन सिरप है उसके बारे में। दोनों ही सिरप दोस्तों मैन्युफैक्चरिंग है जुवेंटस, और दोनों ही सिरप 60 ml की पैकिंग के साथ आता है। बाहर से जो पैकिंग आपको कुछ इस प्रकार मिलेगी। चलिए एक बार प्राइस के ऊपर नज़र डाल लेते हैं। जो मैक्स्ट्रा प्लेन सिरप है दोस्तों वो 72 रुपीज़ का नज़दीकी केमिस्ट शॉप पे मिल जाएगा, और जो मैक्स्ट्रा पी सिरप है वो आप 68 रुपीज़ का नज़दीकी केमिस्ट शॉप पे मिल जाएगा। प्राइस में दोनों में दोस्तों कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। चलो एक बार अंदर की पैकिंग के बारे में पता लगाते हैं। अंदर की पैकिंग दोस्तों जो है वो काफ़ी डिफरेंट है। आप कलर कॉम्बिनेशन भी देख सकते हो। मैक्स्ट्रा जो सिरप है वो आपको दोस्तों ऑरेंज जो लिक्विड है वो देखने को मिलेगा। दोस्तों चलिए बात करते हैं मैक्स्ट्रा जो प्लेन सिरप है उसके कंटेंट्स के बारे में। मैक्स्ट्रा प्लेन जो सिरप है दोस्तों उसके अंदर यूज़ कर रखा है फिनाइलएल्फ्रिन हाइड्रोक्लोराइड, जिसकी क्वांटिटी है 5 mg, और साथ ही में क्लोरोमाइन मैलेट्स का यूज़ कर रखा है जिसकी क्वांटिटी है 2 mg। डिकंजेशन एंटीहिस्टामाइन। अगर आपके बच्चे का दोस्तों कोल्ड है या नाक से पानी आता है या नाक से सांस लेने में प्रॉब्लम है, डिकंजेशन है कोल्ड के कारण, तो उस कंडीशन में मैक्स्ट्रा जो सिरप आपकी काफ़ी अच्छी मदद करेगा आपके बच्चे को कोल्ड को ठीक करने में। साथ ही में बात करते हैं मैक्स्ट्रा जो पी सिरप है उसके बारे में। मैक्स्ट्रा पी सिरप दोस्तों एंटीपायरेटिक, डिकंजेशन, एंटीहिस्टामाइन में काम आता है। अगर आपके बच्चे को फीवर है, कोल्ड के साथ साथ दोस्तों फीवर है या डिकंजेशन की प्रॉब्लम है, जुकाम ज़्यादा है और साथ ही में दोस्तों फीवर भी है, तो उस कंडीशन में आपकी काफ़ी अच्छी मदद करेगा। इसके अंदर दोस्तों कंटेंट्स का यूज़ कर रखा है पैरासीटामोल, जो कि 125 mg है जिसकी क्वांटिटी दोस्तों, और साथ ही में दोस्तों फिनाइलएल्फ्रिन का यूज़ कर रखा है जिसकी क्वांटिटी है 5 mg, और क्लोरोमाइन मैलेट्स का यूज़ कर रखा है जिसकी क्वांटिटी है दोस्तों 1 mg। इसमें दोस्तों क्लोरोमाइन मैलेट्स की जो क्वांटिटी है वो कम दे रखी है एज़ कम्पेयर टू मैक्स्ट्रा जो प्लेन सिरप है उसके अकॉर्डिंग। ये था दोनों में दोस्तों डिफरेंस। अब बात करते हैं डोज़ के बारे में। बाकी जो दोस्तों डोज होती है मेडिसिन्स की वो आपके बच्चे के वेट के अनुसार, बच्चे की कंडीशन के अनुसार दोस्तों दी जाती है। अगर आपको दोस्तों डॉक्टर ने रिकमेंड किया है तो आप मैक्स्ट्रा प्लेन सिरप या मैक्स्ट्रा पी सिरप जौन सा भी आपको रिकमेंड किया है उसका आप यूज़ कर सकते हो। काफ़ी अच्छा रिजल्ट है दोस्तों। जुवेंटस के जो रिज़ल्ट होते हैं दोस्तों ब्रांड के काफ़ी अच्छे होते हैं, ट्रस्टेड होते हैं, और इंडिया में ज़्यादा दोस्तों बहुत पॉपुलर है दोनों सिरप, मैक्स्ट्रा और मैक्स्ट्रा पी। ये आपको दोस्तों मैंने डिफरेंस बताया है। मैक्स्ट्रा जो प्लेन है वो कॉमनली कोल्ड में, डिकंजेशन में काम आता है, और जो मैक्स्ट्रा पी है अगर आपके बच्चे को साथ में फीवर भी आ रहा है, बॉडी पेन भी है, तो उस कंडीशन में मैक्स्ट्रा पी भी आपके बच्चे की काफ़ी अच्छी मदद करेगा फीवर को कंट्रोल करने में और कोल्ड को कंट्रोल करने में, डिकंजेशन को। उम्मीद आपको दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें। मुझसे जुड़ने के लिए दोस्तों थैंक यू। चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही आपके लिए मेडिसिन की जानकारी लेकर आता हूँ। या आपको दोस्तों किसी मेडिसिन की जानकारी चाहती हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हो। अपना प्यार दोस्तों सदैव बनाए रखें चैनल पे। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल। अपना ख्याल रखिएगा।